In today's video, we are going to cover a topic of mathematics which is related to coordinate geometry. This topic is known as section formula. Okay, you might have studied distance formula before this. So this is the continuation of distance formula. This is section formula. Some students have studied distance formula in class 10th, and some students have studied distance formula in class 9th. But the next topic which comes is the section formula. So we have to understand what is section formula before we start. Section formula. Let me draw a Cartesian plane so I can better understand. I can make you understand in a better way. Okay, so this is our Cartesian plane. And in our Cartesian plane, there are two points, A and B. Okay, the coordinates of point A are x1 comma y1, and coordinates of point B are x2 comma y2. So let's join these two points A and B with the help of a straight line. Now, just imagine that there is another point. Let me make this thing a little bit bigger so that it's easily visible. Okay. Now, let's imagine that there is another point which is dividing these two points, the line joining these two points, in a given ratio. And let that point which is dividing these two points be P. Let P be somewhere over here. So the coordinates of point P, which is dividing the line joining points A and B, are x comma y. The coordinates of point P are x comma y. Now this point P is dividing the line joining A and B in the ratio m1 and m2. M1 and m2. See, in some books, this ratio is taken as m and n. So if you take the formula in terms of m1, m2 or mn, does not make any difference. Okay, so if you see me writing a formula in one of the method using m1, m2 or mn, don't get confused. Mn and m1, m2 are the same thing. Okay, so what we are trying to say over here is that point P is dividing the line segment joining points A and B in the ratio M1, M2 or in the ratio MN. Okay, that means AP is to PB is M1 is to M2, or AP is to PB is M is to N. Okay, if this is the case, then we can find the values of point P. That is coordinates of point P, I'm sorry. The coordinates of a point which divides the line segment joining the points x1, y1 and x2, y2 internally means between them, in the ratio m1 is to m2 or m is to n, is given by x is equal to m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2, m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2, and y is equal to m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2, m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2. Now if someone say that, sir, in my textbook the formula is not in terms of m1, m2. It is in terms of m and n. Doesn't make any difference. I'm just going to chain the formula and show you according to your textbook. But that should not mean that you have a different chapter. Okay. If I take some different names for the given ratio, it does not change the concept or the formula. So x, the value of x coordinate of point P can also be written as mx2 plus nx1 or
let me write it like this. X2m plus x1n. No, yaar, it's not like this. It's not like this. It is like mx2 plus nx1 upon m plus n, and y is equal to my2 plus ny1 upon m plus n. M plus n. ठीक है, तो इफ यू आस्क मी के सर आपको कौन सा फॉर्मूला ज्यादा सही लगता है या ज्यादा इजीली याद रहता है, तो मैं ये फर्स्ट वाला जो फॉर्मूला है, ये m1 m2 वाला, वो मुझे ज्यादा पर्सनली मुझे वो ज्यादा याद रहता है इजीली और मुझे पसंद है. बट तुम बोलोगे सर नहीं, मेरे स्कूल टीचर ने ये m और n वाला फॉर्मूला बताया है और मैं अगर ये यूज करूंगा तो मेरे मार्क्स कट जाएंगे. एक्चुअली नहीं कट सकते मार्क्स, बट अगर तुम्हें ऐसा डर है तो तुम्हारे स्कूल में जो फॉर्मूला सिखाया है तुम वही फॉर्मूला यूज कर. ठीक है, सो रेशियो को तुम m1 m2 ले लो या m और n ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, फॉर्मूला रिमेन्स द सेम. ओके, सो लेट्स गो अहेड, लेट्स स्टार्ट द चैप्टर सेक्शन फॉर्मूला. सेक्शन फॉर्मूला इज ऑल अबाउट फाइंडिंग द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट विच डिवाइड्स द लाइन सेगमेंट जॉइनिंग टू गिवन पॉइंट्स इन अ गिवन रेशियो. सो हो सकता है कि तुम्हें कोऑर्डिनेट ढूंढना पड़े, हो सकता है कि तुम्हें रेशियो ढूंढना पड़े, अगर रेशियो मिसिंग है तो रेशियो ढूंढना पड़े, हो सकता है कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट पी भी गिवन है, रेशियो भी गिवन है ए पी इज टू पी बी का, बट ए के कोऑर्डिनेट्स मिसिंग है, हो सकता है वो ढूंढना पड़े, कुछ भी हो सकता है. ठीक है, सो हम बहुत सारे क्वेश्चंस लेने वाले हैं अलग अलग टाइप के, कुछ तुम्हारी टेक्स्ट बुक के हैं, कुछ तुम्हारी टेक्स्ट बुक के बाहर के हैं, लेकिन सारे सेक्शन फॉर्मूला के क्वेश्चंस. ठीक है, तो एक बार ये देख लिया तो सेक्शन फॉर्मूला का कॉन्सेप्ट तुम्हारे माइंड में क्लियर हो जाए. ओके, द फर्स्ट क्वेश्चन इज फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट पी व्हिच डिवाइड्स द जॉइन ऑफ ए एंड बी इन द रेशियो 2:5. नाउ नॉर्मली वी डू नॉट रिक्वायर figure, but for the purpose of clarity, you know, I'll draw a figure and I'll show you that how we can understand this and what we have to find. Okay, find the coordinates of point P which divides the join of A and B. Okay, so the point A is 4 comma minus 5 and point B is 6 comma 3. Okay, find the coordinates of point P which divides the join of A and B. Point P is x comma y. We have to find the coordinates of point P which divides the join of A and B, that is the line joining A and B, in the ratio 2:5. So this ratio is 2:5, right? So m1 is to m2 is 2:5. Or some people might say m is to n is 2:5. Doesn't make any difference. The ratio is given. X1, Y1 is given. This is X1, Y1. This is X2, Y2. You have to find X and Y. So we know the formula. X is m1, X2 plus m2, X1 upon m1 plus m2. Put the value directly and get the answer. Okay, m1 is 2 multiplied by x2. X2 is 6. If you are getting confused, then you might want to write down what is x1. X1 is 4. Y1. Y1 is minus 5. X2 minus 6. Y2 3. M1 2. M2 5. So if you write it down here, and from here if you directly put the values, it will be easier for you if required. M1 x2, x2 is minus 6, plus m2 x1, 5 multiplied by 4, the whole upon m1 plus m2, 2 plus 5. Okay, so x will be minus 12 plus 20 upon 7. So x is equal to m1
m1 x2, right? So I think we are going correct. What is the issue over here? Why are we getting 32 by 7? It should be 20 minus 12, that is 8 by 7. So as per them, it is plus 6 over here. Okay, let me check. M1 x2. M1 is 2, x2 is... Hey, x2 is 6, not minus 6. Why did I write minus 6? It is plus 6. It is plus 6 over here. It is plus 12 over here and it is 32. Correct. So, it is my mistake. So, like this, you can also make some mistakes in science. So, x is 32. So, be careful, okay? Y. Y is m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2. This is easy to remember. So y is equal to m1 y2. M1 is 2 multiplied by y2 is 3 plus m2 is 5 multiplied by y1 is minus 5 upon m1 plus m2, that is 2 plus 5. So y is equal to 2 3s are 6 plus minus 25. So that's minus 25 upon 7. So y is minus 19 by 7. So the coordinates of point P are 32 by 7 and minus 19 by 7. Simple application of section formula. Right? We found the coordinates of a point which divides the line segment joining two given points in a given ratio. The lines, the coordinates of the points which on joining which we have formed that line segment are given to us, and the ratio in which this line segment is divided is also given to us. So we found the coordinates of point which is dividing the line segment, that is coordinates of point P, using section formula. So now with this example, the idea of section formula should be very clear in your mind. Let's go to the next question. Find the ratio in which point 5, 4 divides the line joining the point 2, 1 and 7, 6. Again, I'm just going to draw this line because I don't want you all to get confused that you don't know what to do. So wherever required, you can draw the line. It's not necessary that you have to solve this without doing any plotting or drawing lines. You can, definitely you can. Okay, so we have two points, A and B. A is 2, 1 and B is 7, 6. The line joining these two points is divided by a point 5, 4. Let point 5, 4 be over here, P, 5, 4. And let it divide this line segment joining A and B in the ratio. We have to find the ratio. So let the ratio be M1 is to M2. And we don't know M1 is to M2. We have to find M1 is to M2. Okay. But there is a tweak here. There is a small trick which we are going to use. And the trick is, whenever you have to find the ratio, remember it. Whenever you have to find the ratio, you cannot take the ratio as M1 is to M2. Let the ratio which divides let the ratio in which the line segment AB is divided by P. Let the ratio in which the line segment AB is divided by P be K is to 1. K is to 1. Remember, this is called K method in the section formula. K is to 1. Now you must be wondering that how can we take the ratio to be K is to 1? Because by this, it means that the other ratio, that the second part of the ratio, the second component of the ratio is 1. And we don't know whether it is 1 or not.
So let me tell you that it is not necessary that value of k which you will find will be an integer. It is not necessary that k will be integer always. K can be a fraction also. Suppose you get the value of k as 2 by 3. So can you tell me what is k is to 1 will be? K is to 1 will be 2 by 3 is to 1, which is 2 is to 3. 2 by 3 is to 1 or 2 is to 3. You understand? 2 by 3 is to 1 is nothing but 2 is to 3. So what is k is to 1? K is to 1 becomes 2 is to 3. So this does not stay 1 forever, okay? Understand that. That's a very good concept which we are using over here. Anyways, that's just an example of why k is to 1 is helpful. Okay, I have not talked about why k is to 1 is helpful. देखो यहाँ पे हमें x1 y1 दिया है. लेट मी राइट ओवर हियर. x1 कितना है 2, y1 कितना है 1, x2 कितना है 7, y2 कितना है 6, और रेशियो दिया है नहीं दिया है. ठीक है, तो मैं क्या लिखता हूँ, देखो m1 कितना है k, m2 कितना है 1, है ना. m1 is to m2 is k is to 1, so m1 1 है, m2 sorry m1 k है, m2 1 है. अच्छा x कितना है, x भी तो दिया है ना. ये जो पॉइंट है जो डिवाइड कर रहा है लाइन सेगमेंट ab को, उसके कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास. x कितना है 5 और y कितना है 4. ये सारी चीजें हमारे पास गिवन है. इसको अगर ऐसे साइड में तुम लिख दोगे इट विल बी गुड फॉर यू, इट विल बी इजी फॉर यू. ये सारी टेक्निक्स मैं तुम्हें बता रहा हूं. वंस यू स्टार्ट सॉल्विंग ये सारी टेक्निक्स तुम्हें काम आएगी. ठीक है, चलो लेट्स स्टार्ट. अब हम क्या करेंगे, हम लोग डिस्टेंस फॉर्मूला का, सॉरी सेक्शन फॉर्मूला का यूज करेंगे. लेकिन गुड न्यूज क्या है पता है, जब भी रेशियो ढूंढना होता है तुम्हें एक्स और वाई दोनों के फॉर्मूला का अप्लाई करने की जरूरत नहीं है. सिर्फ एक एक्स या वाई किसी एक का फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो काम हो जाएगा. तो एक्स का फॉर्मूला क्या है, एम वन एक्स टू प्लस एम टू एक्स वन अपॉन एम वन प्लस एम टू. एक्स की वैल्यू है हमारे पास यस 5. यहां पे देख लो सारी वैल्यूज तो यहां पे हमने साइड में लिखी हुई है. एम वन एक्स टू, एम वन क्या है के मल्टीप्लाइड बाय एक्स टू क्या है 7. साइंस में ध्यान रखना गलती ना हो क्योंकि यहां सिली मिस्टेक्स में ही मार्क्स जाते हैं. एम टू क्या है, एम टू है 1 मल्टीप्लाइड बाय एक्स वन क्या है 2. एम वन प्लस एम टू क्या है के प्लस 1. ठीक है, के प्लस 1 को वो साइड शिफ्ट कर दो 5 ब्रैकेट k plus 1 is equal to 7k plus 2. So 5k plus 5 is equal to 7k plus 2. 5k minus 7k is equal to 2 minus 5. Minus 2k is equal to minus 3. ठीक है, minus 2k is equal to minus 3. So 2k is equal to 3 and k is equal to 3 by 2. Right? k की वैल्यू हमें मिल गई. जो हमने सस्पेक्ट की थी वैसी ही वैल्यू मिली. के की वैल्यू क्या आई हमारी फ्रैक्शन में. सो देयरफॉर के इज टू 1 इज 3 बाय 2 इज टू 1 व्हिच इज इक्वल टू 3 इज टू 2. देयरफॉर द रेशियो एम वन इज टू एम टू हमें मिल गया है, व्हाट इज इट, 3 इज टू 2. सी द करेक्ट आंसर. समझ में आया के मेथड. क्या वाई का फॉर्मूला डालने की जरूरत पड़ी, बिल्कुल नहीं, जरूरत ही नहीं है. ठीक है, जब रेशियो मिसिंग होता है के मेथड को याद रखना. क्यों के मेथड है वो भी मैंने तुम्हें बताया कि वो इजी होता है. दो वैल्यू मिसिंग है रेशियो में एम वन एम टू, उससे अच्छा एक ही वैल्यू अगर मिसिंग हो तो लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल बन जाएगा, इजीली सॉल्व हो जाएगा. राइट, लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ये सारे इतने अच्छे क्वेश्चन मैं तुम्हें करवा रहा हूं, ये सब बेसिक क्वेश्चन है. ये बेसिक क्वेश्चन आने ही चाहिए तुमको. अगर बेसिक आएंगे तो फिर थोड़े से डिफिकल्ट एडवांस लेवल भी तुम कर लोगे, जो एक्सरसाइज मैं तुम्हें दूंगा तभी कर लोगे तुम. ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 3 पे आगे बढ़ते हैं. इन व्हाट रेशियो इज द लाइन जॉइनिंग द पॉइंट्स 4,2 एंड 3,5 -5 इज डिवाइडेड बाय द एक्स एक्सिस एंड ऑल्सो फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. ब्यूटिफुल क्वेश्चन.
ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ इसका क्या मीनिंग है। सबसे पहले लेट मी ड्रॉ अ कार्टेशियन प्लेन। कार्टेशियन प्लेन इसलिए बना रहा हूँ, थोड़ा सा तुम्हें विजुअली समझ में आएगा तो तुम इजीली सॉल्व कर पाओ। दो पॉइंट है 4,2। तुम्हें ऐसे ड्राइंग, ऐसे प्लॉटिंग करने की जरूरत नहीं है, ये मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ बिकॉज यू शुड नॉट हैव एनी डाउट। विदाउट प्लॉटिंग भी तुम सॉल्व कर सकते हो जो टेक्निक मैं बताऊंगा उससे, बट अगर मैं प्लॉट करके तुम्हें समझा रहा हूँ दैट मीन्स योर कॉन्सेप्ट विल बी वेरी मच क्लियर। ठीक है, इन वॉट रेशियो इज द लाइन ज्वाइनिंग द पॉइंट्स 4,2, 4,2। तो ये पॉइंट ए है 4,2 एंड सेकेंड पॉइंट इज 3,-5, 3,-5। सपोज ये पॉइंट यहां पे, ये दोनों को ज्वाइन करती हुई एक लाइन बना देते हैं। ठीक है, ये दोनों को ज्वाइन करने वाली मैंने लाइन बना दी। अब पूछा क्या है, देखो ध्यान से पढ़ो। इन व्हाट रेशियो इज द लाइन ज्वाइनिंग पॉइंट्स 4,2 एंड 3,5, दैट इज 3,-5, दैट इज ए बी, डिवाइडेड बाय द एक्स एक्सिस। एक्स एक्सिस कहाँ है, ये रही एक्स एक्सिस। ये एक्स एक्सिस ये ए बी लाइन को कौन से रेशियो में डिवाइड करती है? ठीक है, पहला पॉइंट है ए और दूसरा पॉइंट है बी। तो मतलब ये जो रेशियो है, अच्छा ये पॉइंट को हम लोग पी ले लेते हैं। कैन एनीबडी टेल देम सेल्फ, नॉट टेल मी ऑफ कोर्स, दैट्स व्हाई देम सेल्फ, कैन यू टेल योर सेल्फ दैट पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? पॉइंट पी कहाँ पे है? एक्स एक्सिस पे। तुमने क्लास 9th में पढ़ा है कि कोई भी पॉइंट जब एक्स एक्सिस पे होता है उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं? x,0, राइट, x,0 होता है। तो पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स x,0 ले लो, करेक्ट। सो कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, इन व्हाट रेशियो इज द लाइन जॉइनिंग द पॉइंट्स 4,2 एंड 3,-5, दैट इज ए एंड बी, इज डिवाइडेड बाय द एक्स एक्सिस। मतलब ये पॉइंट इस लाइन ए बी को कौन से रेशियो में डिवाइड कर रहा है? तो हमेशा अगर हमसे रेशियो पूछा जाता है तो हम रेशियो क्या लेंगे, k:1, बट ये तो बोलना पड़ेगा ना, इसको लिखना पड़ेगा, ऐसे ही हम नहीं ले सकते। अच्छा हमें क्या क्या ढूंढना है, हमें एक तो रेशियो ढूंढना है k की वैल्यू, दूसरा हमें x की वैल्यू भी ढूंढनी है, दैट इज कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट व्हिच इज ऑन द x एक्सिस व्हिच इज डिवाइडिंग दिस लाइन जॉइनिंग a एंड b। ओके, सो कैसे लिखेंगे, देखो स्टेटमेंट, लेट द लाइन ए बी be divided by px,0 in the ratio k:1। पॉइंट पी ये लाइन ज्वाइनिंग ए बी को k:1 के रेशियो में डिवाइड करता है, ऐसा मान लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा टारगेट होना चाहिए कि k की वैल्यू निकल जाए। अब मैंने तुम्हें पिछले क्वेश्चन में बोला था कि अगर तुम्हें k की वैल्यू ढूंढनी है तो तुम्हारे पास या तो x का फॉर्मूला है या तो y का फॉर्मूला, तुम कोई भी एक ही फॉर्मूला यूज करो। देखो मैंने तुम्हें बताया था पहले, और हमने यहाँ पे x का फॉर्मूला यूज किया था और हमें k की वैल्यू मिल गई थी, लेकिन यहाँ पे मैं x का फॉर्मूला यूज नहीं कर सकता बिकॉज x खुद मिसिंग है, x खुद अननोन है, x का फॉर्मूला तो मैं यूज नहीं कर सकता, तो किसका फॉर्मूला यूज करूंगा मैं? मैं यूज करूंगा y का फॉर्मूला। क्यों? क्योंकि y नोन है, y क्या है, जीरो। ये जो पॉइंट p है जो x एक्सिस पे जो लाइन ab को डिवाइड कर रहा है वो पॉइंट p x एक्सिस पे, और x एक्सिस पे कोई भी पॉइंट होता है उसका y कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो होता है। ठीक है, तो मैं y का फॉर्मूला लिखता हूं, y इज इक्वल टू m2y1 + m1y2 अपॉन m1 + m2। अब मुझे एक बात पता है, m1 और m2 क्या है, k और 1। m2 क्या है, m2 है 1। एक मिनट,
एम टू वाई वन प्लस एम वन वाई टू, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर एम वन वाई टू प्लस एम टू वाई वन लिखेंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये मत बोलना कि ये तो उल्टा ऑर्डर है, ऑर्डर उल्टा है लेकिन गलत नहीं है। ठीक है, वाई वन, वाई वन क्या है, वाई वन है टू प्लस एम वन, एम वन क्या है के मल्टीप्लाइड बाय वाई टू, वाई टू क्या है माइनस फाइव। एम वन प्लस एम टू, एम वन प्लस एम टू क्या है के प्लस वन। ठीक है, अच्छा वाई की वैल्यू क्या है, जीरो। देखो वाई की वैल्यू जीरो है, वन टाइम्स टू टू प्लस के टाइम्स माइनस फाइव, माइनस फाइव के अपॉन के प्लस वन। के प्लस वन वो साइड लेके जाओ, मल्टीप्लाइड बाय जीरो होके जीरो हो जाएगा, जीरो इज इक्वल टू टू माइनस फाइव के। सो फाइव के इज इक्वल टू टू एंड के इज इक्वल टू टू बाई फाइव। ठीक है, के की वैल्यू आ गई, मतलब तुम्हें रेशियो मिल गया। सो देयरफॉर के इज टू वन इज टू बाई फाइव इज टू वन। ठीक है, देयरफॉर के इज, सॉरी के इज टू वन इज टू इज टू फाइव, के इज टू वन इज टू इज टू फाइव। ठीक है, तो रेशियो तो मिल गया मुझे, के इज टू वन जो रेशियो है जिसमें ये पॉइंट पी डिवाइड कर रहा है ये तो मिल गया। अब मुझे नेक्स्ट क्या ढूंढना है, मुझे एक्स की वैल्यू भी ढूंढनी है। देखो क्वेश्चन में बोला है फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन हो रहा है पॉइंट पी पे, पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट मुझे नहीं पता है। तो पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट मतलब एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट तो पता है, तो एक्स कोऑर्डिनेट के लिए एक्स का फॉर्मूला है हमारे पास। एक्स का फॉर्मूला क्या है, एम वन एक्स टू प्लस एम टू एक्स वन अपॉन एम वन प्लस एम टू। तुम बोलोगे सर हम एम टू एक्स वन प्लस एम वन एक्स टू लिख सकते हैं, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। ठीक है, सो व्हाट इज एम वन एम टू, अच्छा एम वन इज टू एम टू इज टू इज टू फाइव। तो एम वन क्या है टू मल्टीप्लाइड बाय एक्स टू क्या है, एक्स टू है थ्री। देखो थ्री ये है एक्स टू, ये है एक्स वन। नहीं समझ में आ रहा है तो लिख लो, एक्स वन क्या है, एक्स टू क्या है, वाई वन क्या है, वाई टू क्या है, एक्स क्या है, वाई क्या है, के क्या है, मतलब एम वन क्या है, एम टू क्या है, सब कुछ लिख लो और फिर डालो वैल्यूज। समझ में आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एम टू, एम टू है फाइव, एक्स वन, एक्स वन है फोर, एम वन प्लस एम टू, एम वन प्लस एम टू है टू प्लस फाइव। सो ये हो जाएगा सिक्स प्लस ट्वेंटी डिवाइडेड बाय सेवन, राइट, टू थ्री इज सिक्स, फाइव फोर इज ट्वेंटी डिवाइडेड बाय सेवन। सो एक्स इज इक्वल टू 26/7, ये तो एज इट इज रहेगा। चेक कर लेते हैं, तो पॉइंट्स 26/7 करेक्ट है, तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट बनता है, देखो द कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आर 26/7, 0, 26/7, 0। ओके, नेक्स्ट। कैलकुलेट द रेशियो इन विच द लाइन ज्वाइनिंग द पॉइंट 4, 6 एंड -5, -4 इज डिवाइडेड बाई द लाइन वाई इज इक्वल टू 3। वाह, दिस इज अमेजिंग क्वेश्चन। एक्चुअली जो भी ये क्वेश्चन देख रहे हैं दे आर गोइंग टू लर्न सो मेनी थिंग्स। आई हैव टू ड्रॉ दिस कार्टेशियन प्लेन, अदरवाइज योर लर्निंग विल बी हाफ। फर्स्ट द टू पॉइंट 4, 6, 4, 6, let the point 4, 6 be somewhere over here, and -5, -4, let the point be somewhere over here, -5, -4। अच्छा इन दोनों को ज्वाइन करने वाली एक लाइन बना देते हैं पहले,
पहला पॉइंट है 4, 6 x1 y1 4, 6 x2 y2 -5 and 4। ठीक है, ये है ए और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन। वी हैव टू फाइंड द रेशियो इन विच द लाइन ज्वाइनिंग दीज टू पॉइंट ए एंड बी बाय द लाइन वाई इज इक्वल टू 3। नाउ हाउ मेनी ऑफ यू रिमेंबर वॉट इज लाइन वाई इज इक्वल टू 3? योर कॉन्सेप्ट ऑफ कॉर्डिनेट ज्योमेट्री फ्रॉम क्लास 9 शुड बी वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग टू रिमेंबर वॉट इज द लाइन वाई इज इक्वल टू 3। Y is equal to 3. Let me help you remember something. You know what is this? This is x-axis. X-axis ka equation pata hai kya hota hai tumhe? Y is equal to 0. This is y-axis. Y-axis ka equation kya hota hai? X is equal to 0. Hamari line kaun si hai? Y is equal to 3. So y is equal to 3 is a straight line which is parallel to x-axis. Y is equal to 3 is a straight line parallel to x-axis. At a distance of 3 units from x-axis. Y is equal to 3 is a straight line parallel to x-axis and at a distance of 3 units from x-axis. Yaad rakhna. Theek hai, toh ye jo red line maine banai hai, that is nothing but y is equal to 3. Samajh gaye? कोई भी लाइन जब ऐसे फॉर्मेट में हो y इज इक्वल टू a, सपोज y इज इक्वल टू a, तो याद रखना कि इट इज ऑलवेज पैरेलल टू x एक्सिस एंड एट अ डिस्टेंस ऑफ a यूनिट्स फ्रॉम x एक्सिस। अगर कोई लाइन x इज इक्वल टू a के फॉर्मेट में है तो इट इज वर्टिकल लाइन पैरेलल टू y एक्सिस एंड एट अ डिस्टेंस ऑफ a यूनिट्स फ्रॉम x एक्सिस, सॉरी y एक्सिस। तो ये तो तुम्हें नाइन्थ के कुछ अच्छा है कि मेरे पास अब वीडियोस भी है, तो अगर तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो मुझे बताना, तो मैं नाइन्थ के वो वीडियोस तुम्हारे साथ शेयर करूंगा जिसमें ये चीज हमने पढ़ी थी। अगर तुम नाइन्थ क्लास की कॉन्सेप्ट भूल चुके हो तो मैं फिर वापस तुम्हें याद दिला सकता हूँ, बट यहाँ पे टाइम नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हम आगे बढ़ेंगे। ओके, सो व्हाट इज हैपनिंग नाउ, दिस रेड लाइन वाई इज इक्वल टू 3 इज डिवाइडिंग द लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग पॉइंट ए एंड बी। ठीक है, एट दिस पॉइंट, डू यू सी दिस पॉइंट, यहां पे वो डिवीजन हो रहा है। तो ये जो पॉइंट है ना, इसको हम लोग क्या ले लेंगे, इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा? इसका एक्स कोऑर्डिनेट कुछ भी हो सकता है, बट वाई कोऑर्डिनेट फिक्स होगा इसका 3। क्यों? क्योंकि दिस पॉइंट पी इज लाइंग ऑन द लाइन वाई इज इक्वल टू 3। अगर ये पॉइंट 3 y इज इक्वल टू 3 नाम की स्ट्रेट लाइन पे लाई कर रहा है, मतलब इस लाइन पे लाई करने वाले सारे पॉइंट का जो y कोऑर्डिनेट है वो 3 ही होता है। इसलिए इसका मतलब ये पॉइंट P का जो y कोऑर्डिनेट है वो 3 ही है। ठीक है, तो हमें क्या ढूंढना है? रेशियो इन विच द लाइन ज्वाइनिंग द पॉइंट 4, 6 एंड -5, 4 इज डिवाइडेड बाय द पॉइंट x, 3। और हमें ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के कोऑर्डिनेट्स भी ढूंढने, मतलब हमें x की वैल्यू भी ढूंढनी। ठीक है, तो हम लोग एक स्टेटमेंट लिखेंगे, बहुत ध्यान से समझ लेना, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आएंगे तुम्हें, यू शुड नॉट बी वरीड विद दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस। और इसमें ये प्लॉट करके दिखाना कंपलसरी तो नहीं है, लेकिन इसको समझने के लिए तो ये कंपलसरी है। अगर तुम बोलोगे कि मैं रट लूंगा इसको, ऐसे तो होगा नहीं। यू हैव टू अंडरस्टैंड, यू हैव टू हैव विजुअलाइजेशन। फॉर विजुअलाइजेशन ही मैंने ये विजुअलाइजेशन पर्पज ही मैंने ये किया है। ठीक है, चलो so, कैसे करेंगे इसको देखते हैं। लेट पॉइंट पी ब्रैकेट x, 3 ऑन लाइन y इज इक्वल टू 3 डिवाइड the line AB in the ratio K is to 1। देखो, जब भी रेशियो मिसिंग है तो K is to 1, K मेथड ही काम आएगी तुम्हें। ठीक है, तो रेशियो को K is to 1 ही लेना है।
इसका मतलब क्या है कि ये पार्ट के है और ये पार्ट वन है, दैट इज एपी इज टू पीबी इज इक्वल टू के इज टू वन, एपी इज टू पीबी इज इक्वल टू के इज टू वन। ठीक है, अब एपी इज टू पीबी के इज टू वन हो गया, अब क्या करेंगे आगे? अब तुम्हें चूज करना है कि अगर तुम्हें रेशियो ढूंढना है तो तुम एक्स वाला फॉर्मूला यूज करोगे या वाई वाला। पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स में एक्स तो मिसिंग है, वाई नोन है, तो ऑफकोर्स मैं वाई वाला फॉर्मूला यूज करूंगा। तो वाई क्या है? एम वन वाई टू प्लस एम टू वाई वन अपॉन एम वन प्लस एम टू। एम वन है के, वाई टू है फोर, एम टू है वन, वाई वन है सिक्स, एम वन प्लस एम टू है के प्लस वन। वाई की वैल्यू मुझे पता है, क्या है वाई? वाई है थ्री, के प्लस वन वो साइड चला जाएगा, के प्लस वन यहां पे आएगा, यहां पे बचेगा फोर के प्लस सिक्स। सो थ्री के प्लस थ्री इक्वल्स 4k plus 6, so 3 minus 6 is equal to 4k minus 3k, 3 minus 6 is minus 3 is equal to, थोड़ा सा strange है क्योंकि k की value कभी negative नहीं आती, हम थोड़े values check कर लेते हैं एक बार, y1 6 है, y2 4 है, correct है, m1 is to m2 k and 1 है, ये भी करेक्ट है, y की वैल्यू है 3, ये भी करेक्ट है, माइनस फाइव माइनस फोर, ओ गलती तो हुई है, देखो ये माइनस फोर है। ठीक है, तो यहां पे y2 माइनस फोर आएगा, मतलब ये माइनस फोर के हो जाएगा, यहां भी माइनस फोर के हो जाएगा, यहां भी माइनस फोर के हो जाएगा, और कुछ कल चेंज नहीं होगा, सिर्फ वो माइनस फोर की जगह ही चेंज होगी। ठीक है, सो यस, देखा गलती होती है एंड यू हैव टू बी वेरी मच अवेयर, मेरे से भी हो रही है गलती। माइनस थ्री हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा माइनस फोर माइनस थ्री माइनस सेवन के, और के की वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री बाय माइनस सेवन और थ्री बाय सेवन, एंड देयरफॉर के इज टू वन हो जाएगा थ्री बाय सेवन इज टू वन विच इज थ्री इज टू सेवन, एंड देयरफॉर M1 is to M2 क्या हो जाएगा 3 is to 7, M1 is to M2 क्या हो जाएगा 3 is to 7। ठीक है, 3 is to 7 हो गया, रेशियो तो करेक्ट आ गया, देखो यहां पे दिखाया रेशियो। अभी हमें क्या ढूंढना है? हमें x की वैल्यू ढूंढनी है, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। तो अब प्लीज एक मेरे पे मेहरबानी करो आप लोग, मैंने तुम्हारे लिए रेशियो निकाला है, इतनी मेहनत से पूरा क्वेश्चन समझाया है, एक्स की वैल्यू तो निकाल लो यार, वीडियो पॉज करके। एक्स की वैल्यू कैसे निकालोगे? एक्स का फॉर्मूला यूज करो, रेशियो है हमारे पास, एम वन एम टू की वैल्यू है, ठीक है, एक्स वन वाई एक्स वन और एक्स टू की वैल्यू है हमारे पास, सिर्फ एक्स की वैल्यू ढूंढनी है। कैन यू डू दैट? कैन यू प्लीज पॉज द वीडियो एंड सॉल्व दिस? थैंक यू, डू इट। ओके, आई थिंक यू हैव got the value of x. Let's check what is the answer. We have direct answer, so okay, over here we have the value of x, you might have got it as 3. Okay, so I don't have the steps but I have the answer, so value of x should be 3. So the point P should have the coordinates. Wait, let me check. No. The value of x should be 13 by 10, comma 3. Yeah, 13 by 10, comma 3 is the coordinates of the point of intersection, that is point P. Yes, the point P or the x coordinate of point P is 13, comma 10. Let's go to the next question. The origin O, B and C are the vertices of triangle OBC. Okay, so there is one triangle. Let me draw a triangle. We don't have to draw everything.
this is the triangle, let's say. So origin O, let's say this is O, 0, 0. B, minus 6, 9. And C, 12, minus 3. Are vertices of triangle OBC. Point P divides OB in the ratio 1 is to 2. Point P divides OB in the ratio 1 is to 2. Okay. So there is a point P somewhere over here, which divides the line OB in the ratio 1 is to 2. So this is 1 and this is 2. OP is to OB. OP is to PB, sorry, is 1 is to 2. And point Q divides OC in the ratio 1 is to 2. And point Q divides OC in the ratio 1 is to 2. So point Q is over here, which divides OC in the ratio 1 is to 2. Point P we have over here, point Q we have over here. Find the coordinates of point P and Q. Very nice. Find the coordinates of point P and Q. Also show that PQ is 1/3 of BC. Okay. So let us first find the coordinates of point P and point Q. So let the coordinates of P be X, Y. Let point P be x, y. ये लिखना ज्यादा सही था. फिर से लिखते हैं. Rewrite the whole statement. Okay, so now what we know what to do. So let me just make some space over here. Let P x, y divide OB in ratio 1 is to 2. Therefore, x is equal to m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2. We know everything, so we can find it very easily. So x is equal to m1 x2. M1 is 1, x2 is minus 6, plus m2. M2 is 2 multiplied by x1 is 0, the whole upon m1 plus m2, that is 1 plus 2. So x is equal to minus 6 plus 0 by 3. So x is equal to minus 6 by 3. So x is equal to minus 2. Okay. So we got the value of x, that is the x coordinate of point P, which is minus 2. So yahan pe minus 2 karke likh deta hu. अब y कोऑर्डिनेट कर देते हैं इसका m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2. ठीक है, तो y कोऑर्डिनेट हो जाएगा m1 y2. Now what is m1 y2? m1 is 1, right? m1 is 1, y2 is 9, m2 is 2 and y1 is 0 and m1 plus m2 is 1 plus 2. Very easy to find x and y. It's not a big deal. So 9 plus 0 by 3, that is 9 by 3, which is 3. So y is 3. So the y coordinate of point P is 3. So point P has the coordinate minus 2 comma 3. Now, in the same way, can you find the coordinates of point Q? I'm sure you definitely can find. In the same way, please find the coordinates of point Q. Pause the video and find it. Then I'll tell you the answer. Okay, I hope that you have found the coordinates of point Q, because if you don't find it and if you wait for me, then the next thing which you have to do, you won't be able to do. And you have to do all these solved examples and show me. Okay, so I want you to do it. Okay, so coordinates of point Q are, coordinates of point Q, see, we have 4, minus 1. Let's check what we have.
over here, no, minus 2 comma 3. So I think the coordinates of point Q are 4 comma minus 1. Okay, okay. So let's do one thing. Let me just check the answer, because I have the answer. So let me confirm with you and then we'll go ahead. So point Q has the coordinates of 4 comma minus 1. 4 comma minus 1, point Q, and point P has the coordinate of minus 2 comma 3. Okay, in the same way, the way in which we found out the coordinates of point P, the same way we can find out the coordinates of point Q, which I'm sure you all have done. Now you have to show that PQ is 1/3 of BC. So we know the coordinates of point P and point Q, so we can find the line segment PQ using distance formula. Also, we can find the length of line segment BC using distance formula. And if we know the lengths of PQ and BC both, we can easily prove that PQ is 1/3 of BC. So please pause the video, find the length of PQ and the length of BC. If you have forgotten what is distance formula, I can tell you. Distance formula is PQ is equal to, or BC is equal to, x1 minus x2 the whole square plus y1 minus y2 the whole square. Okay, so that is your distance formula. Please pause the video, find the length of PQ, length of BC, and you will prove it easily that PQ is 1/3 of BC. Okay, so since you have done it, let's go to the next question. Question number 6. Find the coordinates of the points of trisection of the line segment joining points A and B. So there is one small diagram here, but I'm going to make a new diagram for you. Okay, so we have a line segment AB. And okay, we have a line segment AB, and we have two points in between AB which are trisecting the line segment joining A and B. Trisecting. What do you mean by trisection? Trisection means dividing in equal parts. So these two points are dividing the line segment joining A and B in three equal parts. So there are three equal parts. Let me name these points as P and Q. Okay, so there are three equal parts: AP, PQ, and QB. Right? So we have to find, we know the coordinates of A and B. Coordinates of A are 6, minus 2, and coordinates of B are minus 8 comma 10. Okay, we have to find the coordinates of P and Q. Always remember, if a line is trisected, there will be two points trisecting the lines. If the line is divided in four equal parts, there will be three points which can divide the line in four equal parts. So number of points which divide the line in n parts will always be n minus 1. There are three equal parts here, so points are 3 minus 1, that is 2 points. So we have to find the coordinates of these two points. Okay, so first, let's find the coordinates of point P. Let the coordinates of point P be x, y. Okay, so let P bracket x, y divide AB, sorry, PB name, AB. Divide AB in the ratio. Divide AB in the ratio 1:2. Now you must be wondering, there is no ratio given. How did I find the ratio? See, AP, PQ, and QB are equal. Right? And if AP, PQ, and QB are equal, is PB double of AP? Is PB double of AP?
Yes, PB, AP, PB is certainly double of AP, because in PB there are two parts or two line segments which are equal to AP. One is PQ and one is QB. So PB is double of AP. So PP, AP is to PB is 1:2. That is AP is to PB is 1:2. We can easily find the ratio. Na? Now we know that they are trisecting. So now we know the ratio, that is M1, M2. We know the values, we know the coordinates of the end points, that is A and B. Right? We know the ratios, we know the coordinates of the end points, that is A and B. So we can easily find, now forget, for a moment, forget about Q. Don't remember Q. Forget about Q. Okay? Now we can easily find AP is to PB. AP is to PB. I'm sorry. We already know AP is to PB. Now we can easily find the coordinates of point P. That is X and Y. What is the formula of X and Y? X is equal to M2 X1 plus M1 X2 upon M1 plus M2. And Y is equal to M2 Y1 plus M1 Y2. मैंने फिर से उल्टा फॉर्मूला लिखा, but doesn't matter. M1 plus M2 correct formula. ठीक है? So X और Y का फॉर्मूला तो है हमारे पास. हमारे पास M1, M2, X1, X2, Y1, Y2 सब कुछ है. ठीक है? तो हम लोग निकाल सकते हैं X और Y, मतलब coordinates of point P निकाल सकते हैं. In the same way, you have to find coordinates of point Q. बट कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट क्यू जब ढूंढोगे तो क्या लिखोगे पता है? ऑल्सो क्यू, क्यू के पॉइंट कोऑर्डिनेट्स भी एक्स कॉमा वाई ले लो, डिवाइड्स ए बी इन द रेशियो. देखते हैं क्या तुम्हें सही आता है कि नहीं. क्यू ए बी को कौन से रेशियो में डिवाइड कर रहा है? ए क्यू इज टू क्यू बी क्या है? 2:1. That is AQ is to QB is 2:1. अब रेशियो चेंज हो गया क्योंकि मैंने पॉइंट Q ले लिया है. तो पॉइंट Q ढूंढने के लिए फॉर्मूला सेम रहेगा, सिर्फ M1 M2 का वैल्यू चेंज हो जाएगा. अब रेशियो कितना हो जाएगा? 2:1. एंड वी कैन फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ Q एज वेल. समझ में आया? तो जब पॉइंट ट्राइसेक्शन वाला जब क्वेश्चन होता है और पहला पॉइंट होता है ट्राइसेक्शन का, तो उसका रेशियो 1:2 ले लो और एक्स और वाई का फॉर्मूला अप्लाई करो. ठीक है? X1, Y1, X2, Y2 वही एंड पॉइंट्स रहेंगे. जब दूसरा पॉइंट ट्राइसेक्शन का लेते हो और उसका कोऑर्डिनेट ढूंढना है, तो रेशियो चेंज करके 2:1 ले लो, क्योंकि ए क्यू इज टू क्यू बी इज 2:1. और यही सेम एक्स और वाई का फॉर्मूला अप्लाई करना है, जिसमें X1, Y1, X2, Y2 तो वही एंड पॉइंट्स रहेंगे, सिर्फ M1:2, M2 अब 2:1 हो गया. ठीक है? सो इफ यू पुट द वैल्यूज इन द फॉर्मूला, यू विल गेट द कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट पी एंड क्यू एज शोन ओवर हियर, बट यू हैव टू सॉल्व इट. ठीक है? ये तुम्हें मुझे सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा, बिकॉज आई एम गिविंग यू दिस एज अ होमवर्क. एज सून एज यू हैव दिस वीडियो, तुम्हें यह होमवर्क मिल जाएगा. तुम्हारा होमवर्क स्टार्ट हो चुका है, तो वीडियो पॉज करो और प्लीज इसका पूरा वर्किंग लिख लो अच्छे से, एंड मेक श्योर दैट यू आर गेटिंग दीज आंसर्स व्हिच आर शोन ओवर हियर. Okay, let's go ahead. Next question.
Okay, now this is interesting. In this question, what they are asking you is show that one point P, which they have given as 3 comma m minus 5 as its coordinate. This point P is a point of trisection of the line segment joining points A and B. We have to show that this is the point of trisection, and hence we have to find the value of m also. Okay, we can do it. See, I'll tell you how to do it. Let the end points be A and B. A is 4 comma minus 2 and B is 1 comma 4. A is 4 comma minus 2 and B is 1 comma 4. Okay, and point P is somewhere in between. It could be over here and it could be over here also, because a point of trisection. देखो, अगर point P यहाँ पे है तो वो 1:2 के ratio में divide करेगा, तो मतलब one of the point of trisection तो है ही. मैंने इसके पहले question में तुम्हें बताया था कि किसी भी line में जब trisect होती है वो line, तो उसमें दो point होते हैं बीच में, तो या तो point of trisection की position ये है या तो ये है, मतलब दोनों में से एक position पे point of trisection रह सकता है. ठीक है, अगर पॉइंट P यहां पे है तो रेशियो कितना हो जाएगा, 1:2. लेकिन अगर पॉइंट P यहां पे है, सपोज ये P डैश, तो रेशियो अब चेंज हो जाएगा. अब रेशियो कितना हो जाएगा, 2:1, है ना, 2:1. ठीक है, सो लेट्स फॉरगेट, हमको नहीं पता है पॉइंट P कहां पे है. सो मान लेते हैं, लेट अ पॉइंट P जिसके कोऑर्डिनेट्स है 3 कॉमा एम माइनस 5 डिवाइड द लाइन सेगमेंट जॉइनिंग डिवाइड द लाइन सेगमेंट जॉइनिंग ए 4 कॉमा माइनस 2 एंड बी 1 कॉमा 4 इन द रेशियो K:1. अब तुम बोलोगे सर रेशियो K:1 क्यों लिया, 1:2 ले लेते या 2:1. देखो, रेशियो हमें दिया नहीं है कि ये पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन है, हमें प्रूव करना है, हमें शो करना है, मतलब ये रेशियो ढूंढेंगे, अगर ये रेशियो 1:2 या 2:1 आता है तो प्रूव हो जाता है कि ये पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन है. ठीक है, तो एक पॉइंट है कहीं बीच में, पॉइंट P, जो इस लाइन को डिवाइड करता है इन द रेशियो K:1. पहले तो रेशियो ढूंढना पड़ेगा. रेशियो ढूंढने के लिए ये जो पॉइंट है उसका कौन सा कोऑर्डिनेट हमें पता है, ये पॉइंट पी का एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट. एक्स कोऑर्डिनेट 3 है जो हमें पता है, तो एक्स का फॉर्मूला ले लेंगे. तो एक्स इज इक्वल टू, वी नो दैट, m1x2 प्लस m2x1 अपॉन m1 प्लस m2. तो एक्स क्या है, तो एक्स है 3. 3 इज इक्वल टू m1x2. M1 क्या है, M1 तो मुझे नहीं पता है, तो मैंने M, इसलिए तो रेशियो लिया है K:1, तो M1 है K. X2 है 1, M2 है 1, X1 4, M1 प्लस M2 K प्लस 1. K प्लस 1 को शिफ्ट करेंगे, 3 ब्रैकेट K प्लस 1 इज इक्वल टू K प्लस 4. सो 3K प्लस 3 इज इक्वल टू K प्लस 4. So 3k minus k is equal to 4 minus 3. 3k minus k is 2k, 4 minus 3 is 1, and k is equal to 1 by 2. Therefore, k is 2, 1 is equal to 1 by 2 is 2, 1. That is 1 is to 2. Kya ho gaya ratio? 1 is to 2. Matlab point P kahan pe hoga? Yahan pe hoga. Point P ke coordinates kya hai? 3, comma m minus 5. पॉइंट पी ए बी को 1:2 की रेशियो में डिवाइड कर रहा है. ठीक है, वन मोर थिंग वी हैव टू डू, ये तो प्रूव हो गया ना कि पॉइंट पी ट्राइसेक्शन का पॉइंट है, 1:2 रेशियो आया इसकी वजह से, वन ऑफ द पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन. एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ एम. अब एम क्या है, एम एक्चुअली वाई कोऑर्डिनेट का एक पार्ट है,
y कोऑर्डिनेट है m माइनस वाई, तो हम y का फॉर्मूला लगा देंगे ना। y का फॉर्मूला क्या है, पॉइंट ऑफ सेक्शन फॉर्मूला क्या है y का, एम वन वाई टू प्लस एम टू वाई वन अपॉन एम वन प्लस एम टू। वाई क्या है, एम माइनस फाइव, एम वन इज वन मल्टीप्लाइड बाय वाई टू, वाई टू सी एम वन इज वन, y2 is 4, m2 is 2 and y1 is minus 2. m1 is 1, y2 is 4 plus m2 is 2 and y1 is minus 2, correct. M1 plus M2 is 1 plus 2. So M minus 5 is equal to 4 plus minus 4 upon 3. So M minus 5 is equal to 4 minus 4 is 0 by 3. So M minus 5 is 0 and M is equal to 5. So the value of M in that y coordinate is 5. ठीक है, सो वैल्यू ऑफ एम इज 5। समझ में आया? तो ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं, ये सब सेक्शन फॉर्मूला का एप्लीकेशन है अलग अलग। चलो वी आर एट नियर द एंड ऑफ सेक्शन फॉर्मूला, इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे मिड पॉइंट फॉर्मूला, वो भी बहुत इजी है। मिड पॉइंट फॉर्मूला इज ऑल्सो वेरी वेरी इजी। पहले सेक्शन फॉर्मूला कर लेते हैं, फिर अलग से मिड पॉइंट फॉर्मूला करेंगे, और उसके बाद कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस अगर है तो वो देख लें। ठीक है, चलो। इफ द पॉइंट पी माइनस वन कॉमा टू डिवाइड्स द जॉइन ऑफ पॉइंट ए एंड बी इन द रेशियो 3:4। अच्छा, तो लाइन ड्रॉ कर दे। एक्चुअली लाइन ड्रॉ करना ना हमेशा अच्छा रहता है, इससे तुम्हें समझ में आ जाता है कि सी व्हाट यू आर डीलिंग विद, व्हाट एग्जैक्टली यू आर डीलिंग विद। Okay, so there is one point A, which is 2,5, and another point B, which is A, B, and A and B are divided by P in the ratio 3:4. ठीक है, so P को suppose यहाँ पे कहीं पे मान लेते हैं, ये जो point P है minus 1,2. ठीक है, और ये पॉइंट पी ए बी को डिवाइड कर रहा है इन द रेशियो 3:4। क्लियर, फाइंड द वैल्यू ऑफ ए, ए मल्टीप्लाइड बाय बी माइनस ए। क्या है ये, ए मल्टीप्लाइड बाय बी माइनस ए। ठीक है, ए बी माइनस ए, ठीक है ढूंढ लेंगे। पहले ए और बी तो चाहिए ना इसके लिए, ए और बी निकाल लेते हैं पहले, इसको छोड़ दो, इसको भूल जाओ थोड़ी देर के लिए। फर्स्ट वी हैव टू फाइंड ए एंड बी, ए एंड बी कैसे ढूंढेंगे, सेक्शन फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, क्योंकि हमारे पास सब है, सिर्फ एक्स टू और वाई टू की जगह ए और बी है, तो बेसिकली एक्स का फॉर्मूला हमें काफी क्लैरिटी दे देगा, एम वन एक्स टू प्लस एम टू एक्स वन अपॉन एम वन प्लस एम टू। तो एम वन है 3, एक्स टू है ए, एम टू है 4, x1 है 2, m1 प्लस m2 है 3 प्लस 4। अच्छा, x भी तो है हमारे पास, x क्यों मैंने लिख दिया यहाँ पे, x माइनस 1 है। 3 प्लस 4 होता है 7, 7 यहाँ पे माइनस 1 से मल्टीप्लाई होगा, माइनस 7 इज इक्वल टू 3a प्लस 6, सो माइनस 7 माइनस 6 इज इक्वल टू 3a, माइनस 13 इज इक्वल टू 3a, माइनस 13 बाई 3 इज इक्वल टू a, माइनस 13 बाई 3 ये ए की वैल्यू आ गई। इसको रहने दो एज इट इज, डायरेक्ट हमें ए मिल चुका है, वाई भी मिल जाएगा। देखो वाई क्या है, एम वन वाई टू प्लस एम टू वाई वन
अपॉन एम वन प्लस एम टू, ठीक है। सो वाई इज टू, देखो वाई टू है यहां पे, देखो एम वन क्या है, एम वन है थ्री मल्टीप्लाइड बाय बी प्लस फोर मल्टीप्लाइड बाय फाइव द होल अपॉन एम वन प्लस एम टू, दैट इज थ्री प्लस फोर, थ्री प्लस फोर सेवन, सेवन टू जो फोर्टीन इज इक्वल टू थ्री बी प्लस ट्वेंटी, सो फोर्टीन माइनस ट्वेंटी इज इक्वल टू थ्री बी, एंड फोर्टीन माइनस ट्वेंटी इज माइनस सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री इज इक्वल टू बी, सो बी इज इक्वल टू माइनस टू, बी माइनस टू है, ए माइनस थर्टीन बाई थ्री है। हमें क्या ढूंढना है, वैल्यू ऑफ ए मल्टीप्लाइड बाई बी माइनस ए, अच्छा ए बी माइनस ए, ए क्या है माइनस थर्टीन बाई थ्री, मेरा सब कैलकुलेशन तो करेक्ट है ना यार, एम वन थ्री एक्स टू ए एम टू फोर, अच्छा मैं पॉइंट्स भी देख लेता हूँ सारे, ए टू कॉमा फाइव बी ए कॉमा बी पी, अच्छा सब सही है, एम टू फोर और एक्स वन टू, सो थ्री ए प्लस एट, ए मिस्टेक मिस्टेक मिल गया मुझे, मैंने बहुत ही गंदा वाला मिस्टेक किया, फोर टू ज़ा एट होता है यहाँ पे, यस इसलिए नहीं, इसलिए ये अजीब आ रहा था, मुझे लगा ये थर्टीन बाई थ्री कुछ गड़बड़ लग रहा है यार, फोर टू ज़ा सिक्स लिखा था मैंने, जस्ट इमेजिन, और मैं तुम्हें बोलता हूँ कि सिली मिस्टेक मत करो, अवेयर रहो, भाई किसी से भी हो सकती है मिस्टेक, बट लेट मी टेल यू कि अभी रात के 1:15 हो रहे हैं, तो इस टाइम पे तो मुझे लगता है कि बड़े बड़े आदमी से छोटी छोटी गलतियां हो जाती है, लेकिन यार इसलिए लेट नाइट स्टडीज़ मुझे पसंद नहीं है, अर्ली मॉर्निंग में होना चाहिए काम, मैं कोशिश कर रहा हूँ, कर रहा हूँ मैं कोशिश, सो माइनस फिफ्टीन बाई थ्री इज माइनस फाइव, यस सो ए इज माइनस फाइव बी इज माइनस टू, लेट्स फाइंड ए बी माइनस ए, ए क्या है माइनस फाइव मल्टीप्लाइड बाय बी क्या है माइनस टू माइनस ए क्या है माइनस फाइव, सो ये हो जाएगा टेन प्लस फाइव विच इज फिफ्टीन, ए बी माइनस ए फिफ्टीन, इजी राइट, ओके द नेक्स्ट पार्ट, वी आर एट द नेक्स्ट पार्ट, लेट मी चेक कितना वीडियो हुआ है, ओके सो वी हैव कवर्ड लाइक वी हैव पास्ट वन आवर मार्क, सो ये वीडियो मैं यहाँ पे एंड कर देता हूँ, नहीं तो कुछ लोगों को लगेगा ये बोरिंग लंबे वीडियोस बनाता हूँ मैं, ठीक है यहाँ पे एंड हो गया ये वीडियो, सेक्शन फार्मूला मुझे लगता है कि मैंने बहुत अच्छे से बताया, नेक्स्ट मैं मिड पॉइंट फार्मूला में जाऊँगा, उसके बाद फिर अगर मुझे लगता है कि कुछ और भी क्वेश्चंस लेने हैं तो मैं लूँगा, बट सेक्शन फार्मूला तो हमने बहुत अच्छे से किया है, ठीक है, सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।